नमस्कार साथियों, स्वागत है भव्य टेक्निकल चैनल पर। देखिए, आज ये एक एम्प आया हुआ है CA20 जो कि AS ऑडियो का है। ये इंडियन असेंबल्ड एक एम्प है। जो कि ठीक ठीक बना हुआ है, काफ़ी अच्छा ही बना हुआ है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं लग रहा है इसमें बनावट में। देखिए, इसमें कैपेसिटर बैंक भी काफ़ी अच्छा है, 12 कैपेसिटर लगे हुए हैं इसमें। और कुछ काम देखकर लगता है ये जैसे असेंबल्ड है, जैसे इस तरह का जो काम किया हुआ है, पर ये कंपनी ने किया हुआ है, ठीक है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। ये इसका चैनल है 1, ये हो गया चैनल इसका 2, आइए देख लेते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। देखिए, मैंने इसमें इनपुट भी दे रखा है और स्पीकर भी कनेक्ट है। इसको मैंने ऑन कर लिया है। प्रोटेक्शन चला गया है, मतलब प्रोटेक्शन नहीं है इसमें, एक्टिव मोड में है। तो देखिए, इसमें जो साउंड है वो मैं अभी देखो साउंड बढ़ा रहा हूँ मैं, ये कोई साउंड नहीं है इसमें, नो ऑडियो की प्रॉब्लम है। लेकिन साथियों, एक सोचने वाली बात यह है कि इसमें दोनों ही जोन में नो ऑडियो प्रॉब्लम है। आपका डायग्नोसिस यहीं से शुरू हो जाता है। फॉल्ट फाइंडिंग जो हम बोलते हैं वो इस जगह से ही शुरू हो जाती है कि सबसे पहले आपने देखा, ऑन किया, प्रोटेक्ट मोड में नहीं आ रहा है, एक्टिव है, तो दोनों ही चैनल पर साउंड नहीं आ रहा। अब आप एक चीज़ समझ लें, यदि इसके कोई एक चैनल में प्रॉब्लम होती, एक मॉड्यूल में प्रॉब्लम होती, तो एक में साउंड आना चाहिए था। और साउंड नहीं आ रहा था, सिग्नल की LEDs भी ब्लिंक करती तो भी हमें कुछ क्लियर हो जाता, वो चलो ठीक है। लेकिन दोनों में सेम है। तो दोस्तों, एक चीज़ ध्यान रखें कि जब भी दोनों मॉड्यूल में सेम टाइप की प्रॉब्लम होती है, तब 90% प्रॉब्लम मॉड्यूल्स की नहीं होती है, ठीक है। कोई ऐसा कारण होता है जो दोनों मॉड्यूल के लिए कॉमन होता है। तो यहीं से आपका डायग्नोसिस शुरू हो जाता है। तो अब हमारे पास में कॉमन चीज़ क्या हुई इसमें। अब देखिए, एक अपन समझें इधर से, जैसे ये दोनों इसके अंदर वॉल्यूम कंट्रोल लगे हुए हैं, तो बहुत कम चांस होगा कि दोनों वॉल्यूम कंट्रोल एक साथ ख़राब होंगे, ठीक। अब कॉमन होने की एक ही वजह और हो सकती है, जो कि बहुत सिंपल वजह है। इसमें जो पीछे बैक साइड में मोड सिलेक्टर स्विच दिए हुए होते हैं, ये देखिए मोड सिलेक्टर स्विच दिए हुए हैं, ठीक है। इसमें जो ये स्विच है, इसमें जूम करता हूँ, देखिए इसके अंदर आप देख पा रहे हैं, सबसे जो नीचे है वो आपका स्टीरियो मोड है ये वाला, इसके ऊपर पैरेलल है और ऊपर ब्रिज है, ठीक है। अब इसमें कुछ ऐसी प्रॉब्लम है कि आपका ब्रिज मोड है या पैरेलल मोड है, इन दो में से अगर एक मोड आपने सिलेक्ट किया हुआ है तो ज़रूर ऐसा प्रॉब्लम हो सकती है कि आपके दोनों जोन में साउंड नहीं है। लेकिन फिर भी यहाँ पे एक चीज़ देख लीजिए, जो मैंने कहा था आपको शुरू में, ये प्रॉब्लम मॉड्यूल की नहीं हो सकती। ये सबसे छोटी प्रॉब्लम है सॉल्व करने के लिए। तो कभी भी ऐसी जब प्रॉब्लम आए तो सबसे पहले आप इस स्विच को ज़रूर चेक करें। स्विच की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, इसका मोड ऐसा तो नहीं है कि ब्रिज मोड में रखा हुआ है और आपने स्पीकर के कनेक्शन इसमें किए हुए हैं। तो कई मॉडल के अंदर अगर ब्रिज मोड में है तो यहाँ पर कोई साउंड नहीं बनेगा, लेकिन उस केस में सिग्नल LED ज़रूर आएगी, वो भी इसमें नहीं आ रही है। तो अभी जो हमारा जो केस है, इसके अंदर इस स्विच की कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं चेक कर चुका हूँ। ये मैं आपको सिखाने के लिए यहाँ तक लेके आया था कि जनरली इस तरह का फॉल्ट ये हो सकता है, जो कि काफ़ी सबसे पहला फॉल्ट जो होता है वो यही होता है। और इस कंडीशन में, पैरेलल वाली कंडीशन में, बहुत से मॉडल के अंदर क्या होता है कि जैसे कि आपका स्टूडियो मास्टर के जो होते हैं, उसमें एक ही वॉल्यूम से आपके दोनों जोन कंट्रोल होते हैं।
तो उस कंडीशन में आपको अगर पैरेलल में है तो आपको ये सोचना पड़ेगा कि कोई एक ये वॉल्यूम कंट्रोल ये फर्स्ट ही ख़राब हो तो दोनों में साउंड नहीं जाएगा। लेकिन इस मॉडल में ऐसा नहीं है, इसलिए हम सोच नहीं रहे हैं, क्योंकि इसमें दोनों पैरेलल करने पर वे भी दोनों का इंडिविजुअल फंक्शन करता है। तो दोस्तों ठीक है, ये चीज़ आप समझ गए होंगे। फ़िलहाल हम इस तरह की कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, इसलिए अभी उसमें ज़्यादा हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो अब हम दूसरी चीज़ सोचते हैं कि ठीक है, एक वो चीज़ होगी, दूसरी क्या वजह हो सकती है कि दोनों में साउंड एक साथ ना आए। सिर्फ और सिर्फ एक ही वजह है, ये बोर्ड में कुछ प्रॉब्लम होना। ठीक है, अब इस बोर्ड में भी अगर दोनों जोन की आईसीज ख़राब हों तो ही ऐसा होगा। ठीक है, या इनपुट में दोनों जोन के लिए कॉमन कोई आईसी हो ख़राब हो तो ऐसा होगा। ठीक है, और एक वजह और हो सकती है, इसके अंदर जो डीसी सप्लाई होती है +15 और -15 की, वो सप्लाई इस बोर्ड पर अगर नहीं आएगी तो ये चीज़ होगी। तो हम अभी डायग्नोसिस जो हमारा बन रहा है अभी इस केस में वो यही बन रहा है कि सबसे पहले हम इसकी सप्लाई चेक करेंगे वो जा रही है। तो देखिए इसकी सप्लाई के लिए यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ क्या लगा हुआ है। ये देखिए यहाँ नीचे एक जो ये कनेक्टर लगा हुआ है जिसमें 4 ब्लैक वायर्स दिख रहे हैं, है ना। और उसके साथ ही देखिए आप दोनों साइड एक एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है ना। ये देखिए ये दो ये 5 वाट के दोनों 5 वाट के 2 रेजिस्टेंस लगे हुए हैं और यहीं पर ये 2 जीनर भी लगे हुए हैं। ठीक है, तो आप शायद देख नहीं पा रहे हैं, एक सेकंड में इसको बंद करके थोड़ी सी वायरिंग हटा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए अब ये देखिए अब क्लियर शायद आप देख पा रहे हैं, 2 जीनर आपको दिख रहे होंगे। कौन से जीनर है बता देता हूँ आपको। ये देखिए एक जीनर ये है और एक जीनर ये वाला है। ये 2 जीनर हैं और ये 2 रेजिस्टेंस है। तो ये जो 2 रेजिस्टेंस हैं, ये रेजिस्टेंस जो हैं वो आपके 15 वोल्ट की सप्लाई के लिए यूज़ हो रहे हैं और जीनर है वो उस सप्लाई को रेगुलेट कर रहे हैं। एक जीनर, दोनों जीनर ये 15 वोल्ट के हैं। तो एक जीनर जो है आपका जो उस साइड वाला है वो -15 वोल्ट के लिए है और ये +15 वोल्ट के लिए है। तो आइए हम इधर वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि 15 दोनों सप्लाईज 15 की प्लस और माइनस आ रही है या नहीं आ रही है। और नहीं आ रही हैं तो फिर हम चेक करते हैं प्रॉब्लम किस जगह है। हाँ तो साथियों देखिए अब इसको अपन ऑन कर लेते हैं और वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो ग्राउंड में टर्मिनल से ले लेता हूँ। आइए देखिए वोल्टेज चेक कर लेते हैं। यहाँ पे ग्राउंड मैंने टर्मिनल से ले लिया है
टर्मिनल से ग्राउंड लेना काफ़ी इजी रहता है, जिसमें भी ये सुविधा मिले आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इसमें जो चार वायर दिख रहे हैं, इस पे देखिए मैं फर्स्ट पे लगा रहा हूँ तो -14 वोल्ट आ रहे हैं इस पर। ये देखिए -14 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक है। अब मैं लास्ट वाले पे लगाता हूँ जो कि 15 वोल्ट के लिए है। ये देखिए, तो ये 15 वोल्ट नहीं मिल रहे हैं, ठीक है। ये 15 वोल्ट बन रहे हैं हमारे, और दोनों ये लगे हुए जो जीनर हैं। तो देखिए जीनर पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं पहले। इधर देखिए यहाँ पे -14 आ रहे हैं इस जीनर पे, ठीक है। ये देखिए कौन सा जीनर चेक किया था हमने, ये वाला जीनर, ठीक है। देखिए एक बार मैं वापस से लगा रहा हूँ, ये देखिए ये -14 मतलब 15 वोल्ट मान लें इसको, 15 आ रहे हैं, ठीक है। अब दूसरे जीनर पे भी आने चाहिए, लेकिन देख लेते हैं क्या हो रहा है अभी, क्योंकि यहाँ तो मिले नहीं है। देख लीजिए यहाँ पर कोई वोल्ट नहीं मिल रहा है, ठीक है। और इस पे नहीं मिल रहे हैं तो इसके हम जो ये रेजिस्टेंस है यहाँ पर, ये वाला 5 वाट का जो कि 820 ओम का है, इसके इस सिरे पे वोल्ट चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पे 25 वोल्ट मिल रहे हैं, ठीक है ना। ये देखिए 25 वोल्ट इधर आ रहे हैं, ठीक है। एक्चुअली 25 वोल्ट से ज़्यादा होते हैं, क्योंकि अभी ये सीरीज़ में चल रही हैं। देख लीजिए एक्चुअल कितने आते हैं, मैं सीरीज़ से बाहर निकाल लेता हूँ। ये देखिए 40 वोल्ट मान लीजिए, ये 40 वोल्ट की लाइन है। इस 40 वोल्ट से ये रेजिस्टेंस से करंट कम करके इस जगह पे सप्लाई इस जगह मिलती है और जीनर पे आती है। तो अब इसमें देखो दो चीज़ हो सकती है सप्लाई नहीं मिलने की वजह, या तो रेजिस्टेंस आपका ख़राब हो सकता है, ठीक है, या जीनर ख़राब हो सकता है। तो बिल्कुल 0 वोल्ट आ रहे हैं, इसका मतलब जीनर ख़राब नहीं होना, जीनर शॉर्ट होना। अगर जीनर शॉर्ट होगा तो ये स्थिति बनेगी कि यहाँ पर 0 वोल्ट आएंगे, ठीक है। तो इसमें देखिए रेजिस्टेंस, अगर रेजिस्टेंस ख़राब है या नहीं ख़राब है, इसको चेक करने के लिए हमको क्या करना होता है कि रेजिस्टेंस पे एक बार आप थोड़ा सा हाथ लगा के देख लीजिए। रेजिस्टेंस को वैल्यू चेक करना मीटर चेक करने से अच्छा है इस टाइम पे आप इसको हाथ लगाएं आप थोड़ा सा। अगर ये हीट हो रहा है मतलब रेजिस्टेंस ख़राब नहीं है। देखो ये भी एक तरह की आपको मैं टिप्स दे रहा हूँ कि इस तरह के जो रेजिस्टेंस होते हैं जो सप्लाई के लिए बने हुए, अगर ये ओपन होंगे तो बिल्कुल भी गर्म नहीं होंगे और ठंडे बने रहेंगे। अब ये हीट हो रहा है, इसमें अपन ये मान सकते हैं कि ये रेजिस्टेंस आपका ओके है, ठीक है। ये भी एक तरह का एक टिप्स है, आप इसको याद रखें। ये तरीका आप अपनाएं, थोड़ा सा काम जल्दी होगा, वरना आपको इस जगह पे मीटर लगाना ये करना, इसमें टाइम वेस्ट होगा। अब हमारे पास में बचा सिर्फ जीनर को चेक करना, तो मैं इसको बंद कर लेता हूँ, बंद करके और जीनर चेक कर लेते हैं हम एक बार। कंटिन्यूटी मोड पे ले लेते हैं मीटर को। तो उधर कुछ भी उस साइड कुछ भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अभी हम ये वाला लेते हैं। देखिए ये जीनर शॉर्ट बता रहा है। अब जगह काफ़ी कंजस्टेड है तो बता नहीं पा रहा हूँ, तो मैंने ये दोनों इसके दोनों जो साइड्स हैं इन दोनों के बीच में मल्टीमीटर की पिन्स रखी थी, तो ये शॉर्ट बता रहा है। तो ठीक है, ये कंफर्म हो गया हमको कि जीनर ख़राब है। अब भैया इसमें जीनर एक बार तो हम लगा के देखेंगे, पर लगाते से तुरंत हमको एक चीज़ देखनी होती है, जीनर हीट तो नहीं हो रहा है। तो कई बार क्या होता है कि अंदर जो कार्ड है आपका, IO कार्ड जो बोलते हैं इसको,
इस कार्ड में अगर कोई तरह की दिक्कत है, ठीक है, अब जैसे इसके ऊपर काफ़ी सारी चिप लगी हुई हैं, ये आईसीस जो लगी हुई हैं 8 पिन की, ये जैसे है इस तरह की, इनमें से कोई अगर शॉर्ट होगी जिसका कि जैसे हमारा -15 वोल्ट तो मिल रहा है लेकिन +15 नहीं मिल रहा है, अगर +15 वोल्ट इसका कहीं शॉर्ट हो रहा है और कोई आईसी गड़बड़ कर रही है तो ये जीनर अगर हम डालेंगे जीनर वापस ख़राब हो सकता है। तो उसके चांस 50-50 रहते हैं। तो सबसे पहले इसमें यही है कि जीनर डालेंगे, एक बार देखेंगे जीनर ज़्यादा गर्म तो नहीं हो रहा है। अगर जीनर ज़्यादा गर्म हो रहा है तो अंदर शॉर्टिंग है या वोल्टेज ड्रॉप हो जाएंगे तो हमें पता पड़ जाएगा। वोल्टेज ड्रॉप नहीं हो रहे हैं तो ठीक है, हम आगे बढ़ जाएंगे, इस आईओ कॉर्ड को हमको खोलने की ज़रूरत नहीं होगी। तो सबसे पहले ये वाला जीनर हम, इसमें जो जीनर ये वाला ख़राब मिला है हमें, ये हम एक बार रिप्लेस कर लेते हैं। अब यहाँ पे इजीली रिप्लेस नहीं हो पाएगा, इस पूरे बोर्ड को हमको बाहर निकालना पड़ेगा। पूरा ये जो सेक्शन है ये पूरा का पूरा बाहर निकलेगा तभी ये कुछ हो पाएगा। तो आइए इसको बाहर निकाल लेते हैं। इसमें जो 5-6 स्क्रू हैं, 4 साइडों में है, 2 कैपेसिटर के बीच में है, इन दोनों यहाँ इस जगह पे भी लगे हुए हैं स्क्रूज। ये सारे स्क्रूज खोलेंगे हम, वायरिंग हटाएंगे और इसको निकालते हैं। तो वायरिंग पे आप हमेशा एक चीज़ ध्यान रखें कि अगर यदि आप बार बार कोई एम्प पे काम नहीं करते और आपको आइडिया नहीं है तो उनकी मार्किंग करके रखें, ठीक है, कि कौन सा आपने कहाँ से निकाला था। क्योंकि हाई वोल्टेजेस हैं, अगर इधर का उधर हो गया तो आपका और उल्टा नुकसान हो जाएगा, मॉड्यूल ख़राब हो सकते हैं। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखें, जहाँ से वायर निकाल रहे हैं वहीं लगना चाहिए। उसके लिए कोई ना कोई आप मार्किंग रखें। और सबसे अच्छा है कि आप एक इसका पिक ले लें आपके कैमरे में, मोबाइल में, ताकि हमको रेफरेंस मिल जाए बाद में। तो आइए इसको एक बार खोल लेते हैं और रिप्लेस करते हैं। हाँ तो साथियों देखिए, ये जीनर मैंने बाहर निकाल लिया है। तो आइए इसको देखते हैं। देखिए साथियों, यहाँ पिक्चर अब चेंज हो गई है। जिस जीनर पे हम डाउट कर रहे थे, जो कि हमको वहाँ लगे हुए में शॉर्ट बता रहा था और अपन मान के चल रहे थे कि जीनर ख़राब है और शॉर्ट है, तो यहाँ पर ये शॉर्ट नहीं बता रहा है और ये लगभग ओके जैसा बता रहा है। तो अब हम सोचने वाली बात है अब इसमें आगे क्या है, तो देखते हैं हम। देखिए अब इसमें हमने जैसे पीसीबी ट्रैक देखते हैं, ये वाला देखिए आप, यहाँ से हमने ये जीनर को निकाला है। ये देखिए, ये वाला जीनर हमने निकाला है, ठीक है। ये आउट कर दिया, ये लगा हुआ है। हमने इन दोनों पॉइंट पे चेक किया था तो ये जीनर हमको क्या बता रहा था, शॉर्ट बता रहा था। अब आप देखिए इसके ऊपर हम इन दोनों ही पॉइंट को वापस से एक बार चेक करते हैं, लगे हुए में ही। देखिए ये देखिए, ये शॉर्ट बता रहा है, ठीक है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो ट्रैक टू ट्रैक जो है वो शॉर्ट बता रहा है, लेकिन एक्चुअल में जो जीनर है वो हमारा शॉर्ट नहीं है। तो अब देखिए इसको हम एक बार इस ट्रैक के साथ में क्या लगा हुआ है। अब ऐसी कंडीशन में हमको क्या देखना होता है कि इसके पैरेलल में और क्या कंपोनेंट्स लगा हुआ है। सबसे पहले हम वो चेक करेंगे और आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि देखिए अगर एक डाउट और होता है इसके अंदर कि आपका जैसे ये कनेक्टर अगर लगा हुआ होता है यहाँ पे, उसके बावजूद भी अगर शॉर्टिंग आती, ठीक है, तो हम ये मान लेते हैं कि हो सकता है हमारा जो बैक का कार्ड है, आईओ कार्ड, जहाँ पे सप्लाई इस जगह से जा रही है वहाँ पे कुछ शॉर्टिंग होगी, ठीक है। लेकिन ऐसा है ही नहीं, क्योंकि हमने तो इसको निकाल ही रखा है, अभी आउट कर रखा है। तो अब हमको यहीं पे सिर्फ देखना है। तो देखिए एक बार इस पीसीबी को ध्यान से देखते हैं हम। तो ये देखिए, ये हमारा हमने निकाल रखा है, ठीक है, ये वाली जगह है, ठीक है ना, ये देखिए आप। तो अब इसके साथ में हमारे पास और क्या लगा हुआ है, ये देखिए, ये 2 पॉइंट आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। और क्या चीज़ आ रही है नज़र, और कुछ भी नहीं आ रहा है,
क्योंकि यहाँ से तो सीधा ये कनेक्टर पे चला गया, जो 4 पिन का हमारा कनेक्टर है, इसके दोनों पिन है, बीच की जो ग्राउंड है, और इस साइड वाली जो है वो आपकी -15 थी और ये हमारी +15 थी। हम +15 से रिलेटेड जो हमने जीनर है वो आउट किया है, जीनर हमारा ओके मिला है। अब देखिए यहाँ तो ये लाइन क्रॉस हो गई, ये जो ट्रैक है वो इतना ही ट्रैक बना हुआ है फ़िलहाल जो हमको लग रहा है। बैक साइड से शायद 2 लेयर PCB और कुछ होगा, वो बात की बात है। और अभी जो हम देख पा रहे हैं उसमें ये देख पा रहे हैं कि इस ट्रैक पे ये 2 कंपोनेंट हमको नज़र आ रहे हैं। एक तो ये जो यहाँ से यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस लगा हुआ है, जो 5 वाट का रेजिस्टेंस था आपका 820 ओम का, यहाँ जीनर था, और अब बचा ये एक आइटम और, ठीक। तो ये इसके पैरेलल में लग रहा है, तो अगर यहाँ पे ये चीज़ शॉर्ट होगी तो भी ये पॉइंट हमारे शॉर्ट आएंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक बार ओपन करके चेक कर लेते हैं। और ये जो चीज़ लगी हुई है वो है आपकी, ये देखिए ये कैपेसिटर लगा हुआ है, इधर भी लग रहा है और एक इधर भी लग रहा है, ठीक है। तो ये जो कैपेसिटर है हम इसकी क्या करेंगे, एक पिन को हम ओपन कर लेते हैं पहले। देखिए मैंने एक पिन ओपन कर लिए, और अब मैं इसका ओपन करने के बाद में हम इसको फिर से एक बार चेक करते हैं कंटिन्यूटी के लिए। फिर भी आ रही है, ठीक है। तो अब जो ये केस है और चेंज होता जा रहा है धीरे धीरे। अब हमको देखना पड़ेगा कि इस लाइन में और किस तरह की क्या दिक्कत है, क्योंकि कंटिन्यूटी जैसे आप मान लो रेजिस्टेंस है, जैसे इस जगह तो रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस पे एक बार चेक करते हैं। जैसे अपन मान के चल रहे हैं ये 820 है, तो ये देखिए ठीक है, इधर तो शॉर्टिंग नहीं आ रही थी। जब ये शॉर्टिंग इधर नहीं आ रही थी, इस शॉर्टिंग को अपन इसके साथ कंपेयर करना समझदारी नहीं होगी, हमको इसी तरफ घूमना होगा, ठीक है। तो या तो कोई ट्रैक गड़बड़ कर रहा है, या अब एक कैपेसिटर शायद कोई और हो सकता है, तो हम वो भी देख लेते हैं। ये देखिए इस लाइन पे ये एक कैपेसिटर और लगा हुआ है, ये वाला, ठीक है, जो कि ये ग्राउंड है, और इसका दूसरा सिरा है वो पॉजिटिव पे लगा हुआ है, ये वाला, ठीक है। ये भी पैरेलल हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। देखिए हर तरह से ये चीज़ें शॉर्ट आ रही है। एक चीज़ ये है, अब देखिए इस साइड भी ये कैपेसिटर लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे शॉर्टिंग नहीं है, लेकिन इस जगह शॉर्टिंग है। तो अब हम क्या करेंगे, उस कैपेसिटर को आउट किया, इसी तरीके से इस कैपेसिटर की भी एक पिन को हम आउट कर लेते हैं। देखिए मैंने इसको आउट कर लिया है। देखिए दोस्तों, क्या देख रहे हैं आप, बहुत अच्छी खबर है ये कि इससे ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम अभी हमको नहीं मिली। ये देखिए सब तरफ की शॉर्टिंग चली गई, देखिए किसी भी तरीके से अभी शॉर्टिंग नहीं आ रही है। ये जो चीज़ आ रही है, ये थोड़ा जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है, ये जो हम कैपेसिटर की वजह से भी कई बार आता है, बाकी शॉर्टिंग नहीं है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको फॉल्ट, इस फॉल्ट के बारे में आप कमेंट्स ज़रूर करिएगा। अभी हम आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन देखिए इस तरह के फॉल्ट आते हैं। अब ये फॉल्ट कहने में छोटे हैं, अब आपको ठीक है, आपको आइडिया लग गया कि हाँ ये कैपेसिटर भी ख़राब हो सकता है, लेकिन मेन चीज़ वो नहीं है छोटा है फॉल्ट, उसको किस तरीके से हम ढूंढ के निकाल रहे हैं फॉल्ट्स को, मेन चीज़ वो होती है। तो अब देखिए ये तो हमारा सही था कि इसके कारण नहीं आ रहा था शॉर्टिंग, लेकिन फिर भी हम इसको चेक करेंगे, क्योंकि अभी हमने इसको निकालने के बाद में चेक नहीं किया है, इसको उस कंडीशन में चेक किया था। तो एक बार देखिए एक पिन ये ओपन है, मैं यहाँ से इसकी लगाता हूँ, दूसरी यहाँ लगा रहा हूँ, तो ये देखिए शॉर्टिंग इसमें नहीं आ रही है, इसका मतलब ये ओके है, इसको हम वापस लगा देंगे। और ये जो कैपेसिटर है
इसको हम अब पूरी तरह से बाहर निकाल लेते हैं। ये फॉल्टी कैपेसिटर है। देखिए थोड़ा सा रेयर फॉल्ट भी लग रहा है मुझे। ये आता है, ये फॉल्ट ऐसा नहीं है नहीं आता है, लेकिन पूरे 100% इस तरीके से कैपेसिटर शॉर्ट हो जाए ऐसा काफ़ी कम ही होता है। देखिए अब ये निकाल दिया है मैंने कैपेसिटर, और इसको वापस से एक बार चेक करते हैं अपन। ये देखिए 100% शॉर्ट है कैपेसिटर, जबकि इस कैपेसिटर को आप देखिए ऊपर से, ये देखिए इसकी शाइनिंग देखिए, इसको देखिए, इसको कहीं से भी देख के आपको ये नहीं लगेगा कि कैपेसिटर ख़राब हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन ये शॉर्ट है, देखिए, ठीक है। तो इस कैपेसिटर की वैल्यू देख लेते हैं हम। इस कैपेसिटर की वैल्यू आप देखिए 220 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट, ठीक है। तो कैपेसिटर इस जगह लगाने का फंडा भी मैं आपको बता देता हूँ। कई लोग इस तरह की बातें सोचते हैं कि इस जगह हम क्या लगाते हैं। देखिए कैपेसिटर है वो दो तरह से काम करता है, एक सिग्नल के लिए काम करता है, एक फ़िल्टर के लिए काम करता है। तो अभी हम सिग्नल या कोई और तरीके का इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस के रूप में इसको यूज़ नहीं कर रहे हैं। इस जगह हमारी जो डीसी बन रही है 15 वोल्ट की, तो उसके लिए इसको यूज़ किया गया है। तो इसमें एक चीज़ ध्यान रखें, माइक्रोफेराड है वो हमारा इस कंडीशन में सेम हो तो अच्छा है, और वर्किंग वोल्टेज जो है 25 है, वो 25 की जगह अगर आपको नहीं मिलता है तो आप 35 यूज़ कर सकते हैं, और 220 अगर नहीं मिलता है तो आप 330 या हाईएस्ट 470 भी यूज़ कर सकते हैं। ये उस केस में है कि अगर आपको जल्दी है और आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप समझ गए होंगे इसमें 470 25 वोल्ट 220 35 वोल्ट, ये लगभग रेंज जो है, क्योंकि 470 35 लगा देंगे तो काफ़ी स्पेस लेगा, वो बड़ा हो जाएगा। तो ये थोड़ा 19 भी चलेगा, इससे कम नहीं होना चाहिए। तो ठीक है, इस कैपेसिटर को भी हम रिप्लेस करते हैं, और वो भी हमारा सही है। वैसे जीनर जो हमने पहले निकाला था ये वाला सही है, लेकिन ये टूट चुका है, तो हम इसकी जगह पे ये सेम 15 वोल्ट का जीनर 4744 नंबर का जो आता है वो हम रिप्लेस कर लेंगे। तो रिप्लेस कर लेते हैं। ये देखिए ये कैपेसिटर है जो हम नया डालने वाले हैं, इसकी वैल्यू है वही है, सेम है 220 25 वोल्ट, ठीक है। ये कैपेसिटर डाल देते हैं। ये उससे साइज़ में थोड़ा सा बड़ा ज़रूर है, लेकिन ये अच्छी क्वालिटी का कैपेसिटर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी वैल्यू सेम है। कैपेसिटर डाल देते हैं। एक हमको जीनर भी डालना होगा नया, ये भी डाल देते हैं। तो इसको सोल्डर कर लेते हैं। ये सोल्डर हो चुका है। एक्स्ट्रा पिन हम काट लेते हैं। ये लगा दिया है। एक बार देखिए, आपको मैं शॉर्टिंग आ रही है नहीं आ रही है एक बार और मैं बता देता हूँ आपको जीनर पे।
देखिए शॉर्टिंग चली गई है, कोई तरह की शॉर्टिंग नहीं आ रही है। देखिए ठीक है, कोई शॉर्टिंग नहीं आ रही है। अब इसको हम एक बार फिट करेंगे टेम्परेरी, और सारे इनपुट आउटपुट लगा के पहले सबसे पहले तो वोल्टेज चेक करेंगे लगाने के बाद में, और फिर इसका इनपुट देके और हम साउंड चेक करेंगे क्या रिज़ल्ट आता है। तो देखिए दोस्तों, हमने ये फिट कर लिया है। अब देखते हैं, हम इसकी सप्लाई देख लेते हैं एक बार। 15 और -15। देखिए ये कोने वाले पे मैं लगा रहा हूँ। अब देखिए मीटर में ये देखिए ये 15 वोल्ट आ गए हैं इस जगह। ठीक है, एक बार मैं बताता हूँ। ये देखिए ये इस कोने में राइट साइड में 15 वोल्ट हैं प्लस के, और दूसरी साइड तो हमारा आ ही रहे थे, फिर भी एक बार देख लेते हैं। ये देखिए ये माइनस के 15 वोल्ट है। तो वोल्टेज हमारे रिस्टोर हो गए हैं, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अब मैं इस जगह कनेक्टर लगा के और एक बार साउंड चेक कर लेते हैं हम। देखिए साथियों, कनेक्शन लगा दिए गए हैं, दोनों इनपुट दिए हैं हमने लेफ़्ट राइट के दोनों जोन के लिए, और स्पीकर का कनेक्शन दे दिया है स्पीकर से। तो आइए इसको एक बार ऑन करके चेक कर लेते हैं साउंड का क्या स्टेटस है। देखिए एक्टिव मोड में आ गई है। देखिए आ गया है साउंड। दूसरी साइड भी लगा के चेक कर लेते हैं दूसरे जोन को। दूसरा जोन भी चेक कर लिया जाएगा। ठीक है, काफ़ी अच्छा चल रहा है, कोई तरह का डिस्टॉर्शन नहीं है साउंड में, क्लियर है। तो साथियों, कैसा लगा अभी आपको ये वीडियो? कमेंट्स करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और आप किस तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं ये बताइए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पर्टिकुलर आप कोई मॉडल के लिए बोलें। रिपेयरिंग के अलावा भी आप चाहते हैं जैसे कि कोई स्पीकर्स पर भी हम बना सकते हैं वीडियोस। आप में से कोई इच्छुक हो कि नहीं स्पीकर से रिलेटेड, या इसकी टर्मिनोलॉजी जो कहते हैं हम कुछ थ्योरी होती है छोटी मोटी, तो उस पर भी वीडियो हम बनाएंगे आने वाले टाइम में। तो आप क्या देखना चाहते हैं तो कमेंट्स करिए। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।